बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट। आरब सागर सृष्टिला बात्या विपर्य मत्स्यजीवी को समुद्र मना यह जिला को सतर्क सूचना प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं हाई अलर्ट जारी कला पानीपाग विभाग। जानिबा संपूर्ण अपडेट ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पाउछंती आपनकर सांगसाथी मानकु वीडियोटी को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाथी तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे दक्षिण पूर्व आरब सागर गभीर अवपात बात्या विपर्यय परिणत होइछे। एबे बात्या विपर्यय पूर्व केंद्रीय एवं तत्सलग्न दक्षिण पूर्व आरब सागर रहिछे। यह क्रमशः उत्तर दिगरे गति करी आगामी 24 घंटे आहरी घनीभूत होई भीषण बात्यारे परिणत हेब। तेबे 9 तारिख बेलू बात्या विपर्यय अति भीषण बात्यारे परिणत होई पारे। बात्या प्रभाव में दक्षिण पूर्व और पूर्व केंद्रीय आरब सागर अशांत रहिब। केरल कर्णाटक गोवा उपकूल अशांत रहिब। 10 तारिख जाए मत्स्यजीवी को समुद्र बारण कर जाइछि। तेबे बात्यार स्पष्ट गतिपथ एवं केउठी बात्या विपर्यय स्थलभाग छुईब ताहा एजाएं स्पष्ट भाव जनापड़ी नहीं। तेबे आगामी 12 घंटे एने स्पष्ट सूचना मिल पारिबा नहीं कहुता बेले समस्त को सतर्क रहिबा परामर्श देइछि पानीपाग विभाग। तेबे बात्या विपर्यय नामकरण बांग्लादेश द्वारा कर जाइछि। तेबे जाकि आसंता 12 घंटे अरब सागर सृष्टि होई पारे बात्या विपर्यय। आ एपटे राज्य में लागि रहिछि प्रचंड ग्रीष्म प्रभाव एसहित भयंकर काल बैशाखी। आगामी 4 दिन पर्यंत सतर्क सूचना। राज्यर विभिन्न जिले में भयंकर कालबैशाखी नहीं सतर्क सूचना जारी कला पानीपाग विभाग। सेपटे 23.8 डिग्री सह झारसुगुड़ा सबुठारु उत्तप्त सहर जलुछि ओडिशा। आज राज्यर 16टी स्थान में पारद 40 डिग्री ऊपर रही। झारसुगुड़ा राज्यर सर्वोच्च दिन तापमात्रा 43.8 डिग्री थिबा नै रेकर्ड होइछे।